ketones only. So your first method of preparation, that is from acyl chloride. So in this, there are a few steps. Okay, I'm going to show you all these steps, and then I'm going to show you how to write the reactions. Okay, the formation of product is not very hard once you know each and every step. So from acyl chloride, what is acyl chloride? R, C double bond 2, and Cl. Now this reacts with dialkyl cadmium, R dash twice Cb, and it forms the general structure of ketone is like this: R, C double bond 2, and here also you will have some alkyl. In between, you have C double bond O. Here you will have one alkyl group. Here you will have one alkyl group. So whenever you are going to form a ketone, you have to only think about where are the two alkyl groups coming from. In ketone, you will always have a C double bond O. In the right side, you will have an alkyl group. In the left side, you will have an alkyl group. So you have to think about where the alkyl group is coming from. So one of the alkyl group is very easy to see: RC double bond O. This fragment will be there. R C double bond O, and the other alkyl group will be coming from cadmium, this R dash. So for example, if I have two carbon atoms, C double bond O, Cl plus CH3 hold twice cadmium, then I am going to get again CH3 C double bond O. This fragment will be there. Remove the Cl. I will write everything as remove the Cl. And add whatever group is in the cadmium. CD के साथ क्या लगा हुआ है? CH3 ना, not four twice. Four twice नहीं करना है. Whatever is group with the cadmium, तो वो CH3 यहाँ पे लगा देते हैं. That's it. Here also, by the way, you had CH3 है ना? यहाँ पे भी आपके पास क्या आ गया? CH3 था. Let's suppose we have benzene ring, C double bond O, Cl plus C2H5 hold twice cadmium. You will have benzene ring as it is. ठीक है, the C double bond O will be as it is. Just remove the Cl. What group is added here? C2H5. So you write C2H5. Does this make sense? Yes or no? Yes. Now let's get back to one step. This dialkyl cadmium, R dash hold twice CD, is known as dialkyl cadmium. How can we prepare that? उसके लिए है आपके पास, we'll prepare it from Grignard reagent. So initially we start with R dash MgBr and we react this with cadmium chloride CdCl2, and this gives us R dash hold twice cadmium plus you get MgBrCl. So this is not of much use for us. अब यहाँ पे देखिए, you can be given a reaction like this. See, the alkyl group in cadmium is coming from Grignard reagent. That's what you have to remember. The alkyl group in the cadmium is coming from Grignard reagent. The example, I have two carbon atoms, MgBr. In the first step, I am reacting this with CdCl2. And in the second step, I am reacting this with, let us suppose, CH3 C double CH3 COCl. CH3COCl. ठीक है, आपके पास क्या बनेगा? एज यू कैन सी CH3CO, ये तो रहेगा, ये रहेगा CH3 C डबल बॉन्ड O, एंड द अदर अल्काइल ग्रुप विल बी, तो कैडमियम के साथ क्या है? पता नहीं, कुछ नहीं. कैडमियम के साथ वी डोंट हैव एनी अल्काइल ग्रुप. तो वेयर डू द अल्काइल ग्रुप कम इन कैडमियम फ्रॉम? इट कम्स फ्रॉम द ग्रिग्नार्ड. सो यू लुक एट द ग्रिग्नार्ड, हियर वी हैव टू कार्बन एटम्स प्लस एक कार्बन दो कार्बन, ऐसे अपन. डज दिस मेक सेंस? ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव CH3 MgBr. ठीक है, फर्स्ट स्टेप में कैडमियम क्लोराइड, सेकंड स्टेप में लेट्स सपोज थ्री कार्बन एटम COCl. तो दिस थ्री कार्बन एटम, यहाँ पे कार्बन डबल बॉन्ड होता ऐसे रहेगा, द अदर एल्काइल ग्रुप विल बी कमिंग फ्रॉम कैडमियम.
अकेडमी में नहीं है तो अकेडमी कहाँ पे आता है? इट इज कमिंग फ्रॉम द जिम्मेदारी, सीएसपी का सीओसपी लगा दे। ओके उसमें पर अच्छे से आराम से देख लीजिए क्या हो रहा है नहीं हो रहा, तो लोग आगे बढ़ेंगे। वैसे भी सवाल सॉल्व कर रहे हैं आप मास, अरे सॉल्विंग द यस क्वेश्चंस, अरे सॉल्विंग क्वेश्चंस। सर, यस सर, तो डाउट डाउट नहीं आ रहा आपको राइट? डाउट यस सर, नहीं आ रहा आपको? डाउट यस सर, प्रॉपर तो अभी नहीं किया प्रॉपर। मतलब क्या कर रहे हैं, कैसे सॉल्व कर रहे हैं? अभी तो पूरे क्वेश्चन नहीं है, फिर थोड़े बहुत जो आसान है। नहीं, यू हैव गॉट दैट बुक ना, यस सर, नहीं उससे कोई सवाल नहीं किया आपने? नहीं कर सकते। तो फिर क्या कर रहे हैं आप? व्हाट डू यू डू पूरे वीक? नहीं देखिए, आपसे जैसे जैसे टॉपिक एलोल की हलवी हो चुका है, अल्कोहल प्रणाली इतना हो चुका है, दो चैप्टर हो चुके हैं, तो उसके सवाल तो कीजिए, टाइम निकल जाएगा। ऐसे समझ के कॉपी कर लेने से कुछ नहीं होगा मास, ठीक है? यू हैव टू लुक एट क्वेश्चन एंड योर माइंड शुड वर्क वाई लुकिंग एट दोस क्वेश्चंस। अभी तो हम मतलब देखिए, ये ऐसा छोटा स्टैंडर्ड नहीं है कि हम आपको लाइक हर एक सवाल कराएंगे, दैट इज नॉट पॉसिबल। आई एम जस्ट गोइंग टू गिव यू फ्यू एग्जाम्पल्स और उसी टेम्पलेट में लाइक सेम पैटर्न रिकॉग्निशन करना। आप यू हैव टू आइडेंटिफाई द पैटर्न्स, ठीक है? तो हालो अल्किन हालोविन की करिए, अल्कोहल प्रणाली इधर से कीजिए तब तो। लेकिन सोच रहे डाउट क्यों नहीं आ रहा? डाउट तो आना ही चाहिए, बिकॉज इट्स नॉट कि मतलब जो पढ़ाया जाता है बिल्कुल वैसे ही सवाल रहे। अगर अगर टीचर सिर्फ सवाल कराने लगे तब तो कोई फायदा नहीं होगा ना, बिकॉज आपके पास कोई नया सवाल आएगा तो कैसे कीजिएगा, ठीक है? तो जनरली व्हाट इज टॉट, बेसिक पढ़ाया जाता है, जिसके ऊपर यू हैव टू बिल्ड अप माइंड डूइंग द क्वेश्चन। धीरे धीरे फिर आपका माइंड खुलेगा नए नए सवालों के लिए, ठीक है? लाइक ठीक ईच एंड एवरी क्वेश्चन विल बी, उसका आंसर कहीं ना कहीं नोट्स में आपको मिल जाएगा कि सी वी हैव, वी आर अप्लाइंग दिस पर्टिकुलर कंसेप्ट, वी आर डूइंग दिस रिएक्शन इन दिस वे। मैं इस सवाल में जैसे हमने रिएक्ट किया था उसी तरह से सोचिए, उस तरह से आपको मिल जाएगा। यू हैव टू थिंक इन दो स्टेप्स, नॉट एग्जैक्ट आंसर्स नहीं रहते जिन, ठीक? तो कभी कभी हो भी जाते हैं, बट जनरली वो एम नहीं रहता टीचर का कि आपको एग्जैक्ट आंसर सब बिल्कुल बता बताता चला जाए, एटलीस्ट इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है? तो फंडा बताएगा ये सी यहाँ पे देखिए, सेकंड में लिखिएगा, सेकंड में थोड़ा प्रिपरेशन फॉर और किरोन्स इज फ्रॉम नाइट्राइल्स यूजिंग क्रिगनार्ड रिएजेंट। लिखिएगा तो मत आप, मतलब तो हम बोल देते हैं, वो मेरी आदत है लिखने के लिए, लेकिन तो आपको लिखना नहीं है ना देना सर। वी हैव आर एम सी बी आर प्लस आर डैश सी ट्रिपल बॉन्ड एन, ठीक है? सो इन फर्स्ट स्टेप हम द ग्रिगनार्ड रिएजेंट पे लाता है और आपके पास एक बीटा प्रोडक्ट मिलता है, जो आपको बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। आपको क्या मिलने वाला है ध्यान दीजिए, सी डबल बॉन्ड ओ, ये तो मिलेगा आपको, इधर एक एल्काइल ग्रुप, इधर एक एल्काइल ग्रुप, ठीक है? तो दिस सी डबल बॉन्ड ओ कौन सा वाला है दिस पर? जी तो सी ट्रिपल बॉन्ड एन जो था वही है आपके पास सी डबल बॉन्ड, एंड एक साइड आपके पास रहेगा त्रिगनाथ रिएजेंट का एल्काइल ग्रुप आर, और एक साइड रहेगा आपके पास नाइट्राइल का आर डैश, लाइक दिस, ठीक है? फॉर एग्जाम्पल दो स्टेप में रिएक्शन होता है, आप एग्जाम्पल के साथ समझाते हैं। लेट्स सपोज यू हैव सी एच थ्री सी एन, ठीक है? एंड यहाँ पे आपने पहले स्टेप में डाला है दो कार्बन आइटम का त्रिगुणा रिएक्शन, सेकंड स्टेप में आपने डाला है एस थ्री ओ पॉजिटिव पानी, ठीक है? फर्स्ट स्टेप में त्रिगुणा रिएक्शन, सेकंड स्टेप में पानी, आपको मिलेगा टी टू, टी टू मिलेगा, यहाँ पे फिर क्या सी डबल बॉन्ड टू, एक साइड में सी एच थ्री, दूसरे साइड में दो कार्बन एक दो, ठीक है? आप वैसे भी दिया जा सकता है सी एच थ्री एम जी बी आर, पहले स्टेप में
CH3CN, सेकंड स्टेप में पानी। पहले देख लीजिए नाइट्राइल कितने कार्बन का, दो कार्बन का नाइट्राइल है, दो कार्बन CH3 और एक सी डबल बॉन्ड, आखिरी वाले कार्बन में सी डबल बॉन्ड लगा दीजिए। एंड दिस अदर एल्काइल ग्रुप विल बी कमिंग फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रीजन, क्या है CH3 फॉर एग्जाम्पल। लेट्स सपोज यू हैव थ्री कार्बन एटम MgBr, यहाँ पे भी तीन कार्बन आइटम के CN, सेकंड स्टेप में H3O पॉजिटिव, सो व्हाट विल हैपन, वन टू थ्री कार्बन आइटम डबल बॉन्ड टू, एंड जितने नाइट्राइल में कार्बन आइटम से उतने कार्बन आइटम ला डालिए और आखिरी में डबल बॉन्ड टू। नाउ लुक एट द नंबर ऑफ कार्बन आइटम्स इन ग्रिग्नार्ड रीजन, वन टू थ्री, वन टू थ्री, देख लीजिए एक बार अच्छे से। फिर थर्ड वाला और एक बार समझाइए, तीसरा थर्ड थर्ड वाला, वाला। तो बस ना कलर यहाँ पे चूज कर लेते तब आपको शायद कल दिखने लगे। ठीक, हम ज्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ ना कलर यहाँ पे डाल रहे हैं तो आपको थोड़ा थोड़ा समझ में ज्यादा आने लगेगा। तो देखिए जरा, नाइट्राइल में कितने कार्बन हैं, देखिए रेड वाले कंपाउंड में नाइट्राइल जो है CN, CN वाले में कितने कार्बन हैं, मास ओमनी कार्बन है दो नाइट्राइल, कंपाउंड रेड वाले तो नहीं, फिर से देखो दो तो पॉइंट में, एक कार्बन और भी तो है, CN वाला कार्बन भी तो है, तीन वही देखो वही तीन, तीसरा जो सी एन वाला कार्बन था वही डबल बॉन्ड टू बन चुका है ना। और ग्रिग्नार्ड में कितने कार्बन आइटम है, देखिए ग्रिग्नार्ड में MgBr वाले कंपाउंड में कितने कार्बन आइटम है, हाँ तो देखिए प्रोडक्ट, कुछ लॉजिक लगा, कुछ समझ में आया। ठीक जी सर। ठीक फॉर कीटोन सेल्स, ट्विटल ग्राफ्स, आसान है, काफी आसान है। यह बेंजीन रिंग प्लस CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CN, प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्रस AlCl3, बेंजीन रिंग सी डबल बॉन्ड ओ CH3, CH3 सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे CH3 सी डबल बॉन्ड ओ बेंजीन में लग गया। देखिए तरीका इसका ये है ना, आप क्या कीजिए, आप बनाइए CH3 सी डबल बॉन्ड ओ और उसके बाद फिर बेंजीन रिंग, पीएच से यू कैन डिनोट बेंजीन रिंग, है ना, यू कैन डिनोट बेंजीन रिंग विद पीएच। गॉट दिस। Yes. और आप कर सकते हैं फॉर एग्जाम्पल वन टू थ्री फोर मान लेते हैं, डबल बॉन्ड ओ CL, सेम एनहाइड्रस आपके लिए, एक दो सी डबल बॉन्ड ओ CL की जगह PH, ये तो आसान है सिंपल। तो देखिए सर पीएच है पीएच बेंजीन रिंग को शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं फिनाइल, पीएच इज जस्ट
हॉबीज इन शॉर्ट राइट बेंजीन में, फिनाइल ओके बोलते हैं बेंजीन को, ठीक है, मेक सेंस। यस सर। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू लुक एट द केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज में फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू लुक एट न्यूक्लियोफिलिक। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में सबसे पहले देखेंगे एडिशन ऑफ अमोनिया डेरिवेटिव्स, अमोनिया डेरिवेटिव्स, ठीक है, ये देखिए आसान सा है, बिल्कुल सिंपल। देखिए आपके पास कार्बन डबल बॉन्ड टू, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, प्लस द रिएजेंट विल हैव वन नाइट्रोजन आटम और उसमें दो हाइड्रोजन तो होंगे ही होंगे, और उसके बाद जो कुछ जोड़ा होगा उसको जेड नाम दिया जाएगा, ठीक है, अपार्ट फ्रॉम टू हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन के अलावा कुछ भी हो उसको क्या बोलेंगे, जेड बोलेंगे, ठीक है मास, यस ठीक है, जेड बोलेंगे। अब प्रोडक्ट क्या बनेगा, पानी निकाल दीजिए आप यहाँ से, रिमूव द वाटर फ्रॉम हियर, कार्बन टू सिंगल बॉन्ड एज इट इज, डबल बॉन्ड एज इट इज, लेकिन बन जाएगा सिर्फ नाइट्रोजन के साथ, ठीक है, और नाइट्रोजन के बाद जेड बनेगा, ठीक है, देखिए ठीक बात, आपको आइडेंटिफाई करना जेड क्या है, ठीक है, हम यहाँ पे रिएजेंट देखते हैं, रिएजेंट आपको आइडेंटिफाई करना जेड क्या है, फिर हम प्रोडक्ट देखें, ठीक है, आपके पास है रिएजेंट अमोनिया NH3, दो हाइड्रोजन हटा दीजिए, क्या बचा, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को भी तो हटाना ही है, ठीक है ना, जो हाइड्रोजन हटाइए क्या बचा उसके बाद, तो हाइड्रोजन के अलावा क्या है, हाइड्रोजन लगा हुआ, बोलिए बोलिए बोलिए, तो जो जो समझ में आया सर, आप आपको लग रहा है कि हम सवाल नहीं कर रहे तो वही पूछिए ना, आई कैन अंडरस्टैंड, देयर विल बी सम डाउट्स, दो हाइड्रोजन को हटा दीजिए क्या बचेगा, NH3 में से दो हाइड्रोजन हटाइए क्या बचेगा, एक एच हो जाए। ठीक है, अच्छा बहुत सही, तो वही हो गया जेड, ठीक है, एंड वी आर डूइंग द रिएक्शन विद कार्बन, कार्बन तो कार्बन तो रहेगा ही, उसमें दो ग्रुप जुड़े हुए भी रहेंगे, डबल बॉन्ड भी रहेगा, NH, बात समझ में आ रही है, हाँ यस सर। बोल, आते रहेगा RNH2, नाइट्रोजन में से दो हाइड्रोजन हटा दीजिए क्या बचा, सिर्फ हाइड्रोजन, हाँ सिर्फ एन, सेकंड वाले में देखें, नाइट्रोजन तो हट नहीं है, नाइट्रोजन में तीन चीज लगी हुई है, दो हाइड्रोजन हटा देंगे तो क्या बचेगा, सर आर, हाँ वेरी गुड, कार्बन तो सिंगल बॉन्ड एक डबल बॉन्ड, नाइट्रोजन तो रहेगा ही, इसमें क्या लग जाएगा, हाँ ठीक है, ठीक NH2 इसमें लगा हुआ है, NH2, ठीक है, आपको इस रिएक्शन तो इस कंपाउंड में से NH2 हटा दो, रिमूव, है ना, एक नाइट्रोजन हटा रहे हैं, दो हाइड्रोजन हटा रहे हैं, ऐसे तो हो रहा है ना, जेड यस जेड जेड चूज करने के लिए ना, बताइए क्या बचेगा, NH2 अगर हटा दे तो क्या बचेगा, NH2 NH2 बचेगा, कार्बन तो सिंगल बॉन्ड एक डबल बॉन्ड, नाइट्रोजन तो रहेगा ही, जेड क्या लग जाएगा, NH2, NH2 जेड NH2 लगे ना, ये फॉर्म, ये सब में सेम रहेगा, इसको मत भूल जाएगा, ठीक है ना, अक्सर अब कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाती है, जब दो नाइट्रोजन आ जाते हैं ना तो कंफ्यूजन लगेगा कि कार्बन डबल बॉन्ड NH2 हो जाए कहीं, ठीक है ना, लेकिन ये नहीं होगा, ठीक है, कार्बन डबल ओके बॉन्ड N तो रहेगा, उसमें फिर Z लग जाएगा, आई समझ। विल टू मेक सम NH2, पीएच हुई बेंजीन, NH2 अगर हटा दें हम तो क्या बचेगा यहाँ पे,
एनएच पीएच सही, कार्बन डबल बॉन्ड एसिड्स एनएच विथ नाइट्रोजन एंड एनपीएच एनएचपीएच। समझ आ रही है? यस सर। अब मतलब बड़ा बड़ा होता जाएगा, बस मॉलिक्यूल सब बड़े होते जाएंगे, लेकिन आपको उसमें कुछ और फर्क पड़ने ही वाला नहीं है। NH2 NH NO2 NO2 क्या हो जाएगा? दिस होल थिंग विल बी सेट यहाँ पे नाइट्रोजन आ रही है। यस सर। देखिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। यस सर। एक नाम है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दिस इज नोन एज अमोनिया, ठीक है। ये आप अच्छे एक काम करते हैं, ये आप ना एनसीईआरटी से देख लीजिएगा तो दैट विल बी मच बेटर, बिकॉज नाम लिखने में क्या ही है। हम इसको यहीं पे पेस्ट कर देते हैं। तो यू विल गेट द नोट्स एंड वंस यू स्क्रॉल डाउन ना, तो ये सब का आपको बिल्कुल लाइन सही है ना। सी डबल बॉन्ड एनएच किससे बनेगा? अमोनिया से रिएजेंट का नाम होगा, है ना। फिर उसके बाद अगला अमीन है, हाइड्रोक्सिल अमीन है, हाइड्रोजन रिएजेंट का नाम, कार्बन डेरिवेटिव और प्रोडक्ट का जो नाम है यहाँ पे इमाइन पहले वाले का, फिर स्किप बेस ऑक्साइन हाइड्रोजोन फिनाइल हाइड्रोजोन 2,4 डायनाइट्रो फिनाइल हाइड्रोजोन एक्सो, ठीक है। अब टैली कर ओके लीजिएगा आपको पता चल जाएगा, राइट। ओके देखिए नेक्स्ट आपके पास 5 मिनट। रिमार्क्स में बस 2 पॉइंट लिखाना छोड़िए। 2,4-DNP on reaction with aldehyde and ketones give yellow या orange और red PPT, that means we can test for the presence of aldehyde or ketones with this 2,4-DNP। मान लीजिए आपके पास कोई एक सैंपल है और आपने इसमें क्या किया, 2,4-DNP टेस्ट किया,
टीएनटी कौन सा है? ये वाला, दिस रीजन, दिस रीजन इज सुपर टीएनटी, ये वाला 2.4 डीएनटी। सेकंड में और फोर्थ में 2.4 डाइनाइट को फिनाइल, दिस नाइट्रोजन, ठीक है 2.4 डीएनटी। तो इसके आपको सैंपल, और सैंपल में आपको 2.4 डीएनपी डाला एंड यू गॉट येलो और ऑरेंज और रेड पीपीटी या फिर सॉलिड्स मिले, दैट मीन ए जो है आपके पास, इट कैन बी आइदर एल्डिहाइड और इट कुड बी पीपीटी, इन दोनों में से, इन दोनों में से ही कोई होगा, ठीक। एक तो ये पॉइंट। दूसरा पॉइंट, वी हैव सीन दैट यहाँ पे एक आपके पास NH2, NH, टी डबल बॉन्ड O, NH2। यहाँ पे एक सवाल है दैट दिस नाइट्रोजन कैन ऑल्सो एक्ट एज द अट्रैक्टिंग रिएजेंट बिकॉज इट हैज नोन पेयर, दिस नाइट्रोजन कैन ऑल्सो, बट जो रिएक्शन होती है, दिस रिएक्शन अकर्स बाय दिस पर्टिकुलर नाइट्रोजन, राइट। यहाँ पे लिख देते हैं दिस NH2 रिएक्ट्स, राइट, एज द लोन पेयर इज डीलोकलाइज्ड, सो इट इज लोकलाइज्ड। व्हाट अबाउट दिस वन? दिस वन डज नॉट रिएक्ट, एज द लोन पेयर सी लोन पेयर इज डीलोकलाइज्ड। ड्यू टू रेजोनेंस, इसको ध्यान रखिएगा, बिकॉज आई होप लोन पेयर का ये इस तरह का रेजोनेंस होता है, या कुछ पता हो नहीं पता हो, लेकिन इसको याद रखिएगा, एक वाई टाइप ऑफ क्वेश्चन में आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट एक चीज जो हम लोग को देखनी, वो है रिएक्टिविटी ऑफ एल्डिहाइड वर्सेस कीटोन टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। देखिए जो एल्डिहाइड है आपके पास, तो ये आपके पास कीटोन, ठीक है, और फिर आपके पास न्यूक्लियोफाइल है। ऑब्वियसली दिस हाइड्रोजन इज वेरी स्मॉल, और यहाँ पे जो अल्काइल ग्रुप्स होंगे, ये अल्काइल ग्रुप्स काफी बड़े बड़े होंगे, दैट इज व्हाट विल हैपन, दिस न्यूक्लियोफाइल कैन इजीली अटैक ऑन दिस कार्बन एटम, व्हाई, बिकॉज दिस हाइड्रोजन इज स्मॉल एंड दिस अल्काइल ग्रुप्स आर, दिस आर बिग एंड दे विल कॉज हिंड्रेंस। तो सबसे छोटा अल्काइल ग्रुप जो होगा ना, दैट विल बी CH3, और CH3 का भी स्ट्रक्चर जो होगा ना, वो इस तरह से होगा, यू कैन सी दैट इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर द न्यूक्लियोफाइल टू गो एंड अटैक ऑन द कार्बन कार्बन, इवन इफ यू हैव वेरी, इवन इफ यू हैव अ वेरी स्मॉल अल्काइल ग्रुप सच एज मिथाइल ग्रुप, दैट इज व्हाई कीटोन्स आर नॉट वेरी रिएक्टिव टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन एज कंपेयर टू, एक सेकेंड, CH3 CH3 लिखते हैं, RR, एज कंपेयर टू एल्डिहाइड्स। तो द पॉइंट वी विल राइट इज एल्डिहाइड इज मोर रिएक्टिव, टूवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ड्यू टू लेस स्टेरिक हिंड्रेंस
ग्रीन नहीं इसमें। और एक अगला पोर्शन ना उसको आपको याद कर लीजिएगा, एंड हायर इलेक्ट्रोफिलिसिटी। इलेक्ट्रोफिलिसिटी का मतलब होता है कितनी अच्छे से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें। हाउ मच ऑफ एन इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज इज दैट। नाउ इन फॉर्मेल्डिहाइड आई हैव वन प्लस आई ग्रुप, दिस एल्केन ग्रुप विल गिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो दिस कार्बन एटम इज क्वाइट इलेक्ट्रोफाइल, क्वाइट इलेक्ट्रोफाइल बिकॉज कार्बन इज डबली बॉन्डेड विद ऑक्सीजन व्हिच हैज टेंडेंसी टू पुल इलेक्ट्रॉन्स, एंड बिकॉज ऑफ दैट कार्बन विल बी डेल्टा पॉजिटिव। बट दैट डेल्टा पॉजिटिव, द चार्ज डेल्टा पॉजिटिव विल डिक्रीज बिकॉज वी हैव वन एल्काइल ग्रुप। बट इन कीटोन्स वी हैव टू टू एल्काइल ग्रुप्स, दैट इज व्हाई द डिक्रीज इन द पॉजिटिव चार्ज, द डिक्रीज इन द पार्शियल पॉजिटिव चार्ज ऑफ कीटोन will be much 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 higher than compared to alkene, ठीक है। तो आपके पास कीटोन में डेल्टा पॉजिटिव चार्ज होता ही नहीं है कार्बन पे, अगल बगल के जो एल्केन दे देते हैं वो सेटिस्फाई नहीं होता। बट एल्डिहाइड में वी हैव ओनली वन एल्केन ग्रुप, दैट इज व्हाई इट वाज आल्सो इन इट इज क्वाइट रिएक्टिव सर और रिएक्टिव बेहतर है। सर कंपैरिजन कीटोन के कंपैरिजन। हाउ अबाउट नाउ, अभी ठीक है? हेलो, जी सर ठीक है। सो देयर आर टू रीजन, एक तो इलेक्ट्रोफिलिसिटी, कार्बन एटम डेल्टा पॉजिटिव कितना ज्यादा है तो एल्डिहाइड डेल्टा पॉजिटिव है क्योंकि उसमें एक ही ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहा है। यहाँ पे दो दो ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो उसको और इलेक्ट्रॉन चाहिए इसी से, ठीक है। तो इट इज मोर इलेक्ट्रोफिलिक इन द केस ऑफ एल्डिहाइड, और स्टेरिक हिंड्रेंस भी कम है, दैट इज व्हाई इट इज मोर रिएक्टिव। इन जनरल अगर हम बात करें, रेट ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन विल बी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ अल्काइल ग्रुप ऑन सी डबल बॉन्ड पर। सी डबल बॉन्ड ओ पे जितने ज्यादा अल्काइल ग्रुप होंगे, यहाँ पे जितने ज्यादा बड़े अल्काइल ग्रुप्स होंगे उतना रिएक्टिविटी कम होता चला जाएगा, ठीक है। सर कुछ छोटे छोटे रिएक्शन हैं, सेकेंड रिएक्शन है अमोनिया एंड अमोनिया डेरिवेटिव देखे हमने, उसके बाद एडिशन ऑफ एचसीएल। काफी आसान है। फॉर एग्जाम्पल आई हैव सी डबल बॉन्ड ओ, इधर कुछ ग्रुप इधर कुछ ग्रुप, पहले स्टेप में एच सी एन एंड इन द प्रेजेंस ऑफ एन ए एच, ऐसे कर देते हैं हम एच सी एन इन द प्रेजेंस ऑफ एन ए ओ एच। क्या होगा, कार्बन ये दो बॉन्ड ऐसी का ऐसी, जो डबल बॉन्ड ओ है दैट विल बिकम ओ एच, और यहाँ पे नीचे आ जाएगा सी एन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल CH3, CHO, the presence of HCN और NaOH, ठीक है। तो यू आइडेंटिफाई द कार्बन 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 में आपने आइडेंटिफाई कर लिया, एक ग्रुप जो पहले से लगा हुआ दैट इज CH3, तो उसको ऐसे लगा जाना, ठीक है। एक और ग्रुप है ऑन द कार्बोनिल कार्बन दैट इज हाइड्रोजन, उसको भी बिल्कुल ऐसे लगता हुआ, सी डबल बॉन्ड को नहीं लिखना पहले, ठीक है ना। डोंट राइट सी डबल बॉन्ड, व्हाटएवर ग्रुप्स आर अटैच्ड ऑन द कार्बन एटम उसको लिख दीजिए, ऊपर में लग जाएगा ओ एच, नीचे में लग जाएगा सी एन। और अगर देखना चाहें एफ सी एन, यहाँ पे मान लेते हैं एन ए ओ एच, ठीक है। तीन कार्बन आइटम है, जिस कार्बन आइटम इसके पास दो ग्रुप्स लगे हुए, कौन कौन से, CH3 एंड CH3 पहले से हैं, डबल बॉन्ड ओ की जगह ओ एच, नीचे आ जाएगा सी एन। एक बार देख लीजिए एग्जाम्पल्स, देखो बताइए मास।
है। हाँ फिर सेकंड वाले में तो डबल बॉन्ड नो नहीं, लेकिन डबल बॉन्ड कौन सी सा, सेकंड सेकंड में। जी तो सर, जी सर, लेकिन सी ये जो पे सी, वही अगर ये जो नहीं, सी प्रोविजन नहीं लगा हुआ है, तो अगर याद दिलाए लास्ट लास्ट सकता। Does it make sense, Master Me? यस सर, अभी समझ इसी तरह से आपके पास और भी कुछ है ना? एडिशन ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड। यहाँ पे देखिए, इफ यू हैव कार्बन डबल बॉन्ड ओ, देयर विल बी सम ग्रुप्स हियर, विल बी सम ग्रुप्स हियर। द प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड, पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फाइड, ये सब चेंज हो जाएगा। हाइड्रोजन सल्फाइड विल बी सेम, HSO3। क्या मिलेगा इसमें आपको? बहुत ही आसान, कार्बन, ठीक है, और द टू ग्रुप्स विल बी एज इट इज। इधर कोई हाँ वही आएगा, और नीचे की तरफ आएगा SO3Na। हाइड्रोजन चला गया ऑक्सीजन के पास, नीचे क्या आ गया? SO3Na। फॉर एग्जाम्पल CH3CHO, सेम थिंग NHSO3, कार्बन चार बॉन्ड, एक बॉन्ड पहले से CH3 के साथ, एक बॉन्ड पहले से हाइड्रोजन के साथ, जो डबल बॉन्ड ओ है दैट विल बिकम OH, एंड क्या मिलेगा नीचे? SO3N। ऐसे त्रियन सिमिलरली कार्बन में चार ग्रुप लगे रहेंगे, यहाँ पे लगा रहेगा CH3, यहाँ पे भी लगा रहेगा CH3, यहाँ पे लगा रहेगा ओपन OH, फॉर यहाँ पे एच लगा SO3N SO3N, ठीक है। और मतलब कॉम्प्लेक्स इस रिएक्शन हो सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके पास कुछ इस तरह से हो, डबल बॉन्ड हो, तब भी घबराना बिल्कुल नहीं है आपको। आपने जो चीज़ है उसको वैसे ही बना दिया, और दो ग्रुप्स और लगने वाले हैं। तो देखिए, दो तो पहले से हम लगा देते हैं, और क्या क्या लगेगा? एक ओ एच और दूसरा एसओ SO3N। थ्री एम गॉट दिस? यस सर इसी फोर्थ है रिएक्शन विथ रिग्नाटीजन। इसको आपको रिवाइज करना पड़ेगा फ्रॉम MOP ऑफ एल्कोहल्स। फ्रॉम कार्बोनिल कार्बन, ठीक है, ये हम लोगों ने पहले से ही पढ़ा हुआ है दिस रिएक्शन। ओके, मेक सेंस? आप यस जाइएगा, मैं सर, थोड़ा प्रोफेशनल पे अल्कोहल देखिए, ये रिएक्शन से हम बता दे रहे हैं, ये दिखा देते हैं आपको ऐसे। हम हाँ, ये देखिए बी रिएक्शन विद ग्रिग्नार्डीजियन, देख रहे हैं है ना? देखिए कार्बोनिल कार्बन, सही है, ऑक्सीजन में लग रहा है OH, ऑक्सीजन में क्या लग रहा है? हाइड्रोजन, इधर लग रहा है अल्काइल ग्रुप, हाँ, द टू ग्रुप्स आर एज इट इज, ठीक है। इसमें हम लोगों ने क्या था, 23 जून का है क्लास, वहाँ पे आप देखिएगा, देन यू विल गेट
नो दिस, अगर लिखिएगा रिडक्शन ऑफ एंडिहाइड्रिन, लिखिएगा तो बताओ। देखो रिडक्शन ऑफ एंडिहाइड एंडिहाइड्रिन, रिडक्शन में हम लोगों ने देखा हुआ है कुछ कुछ चीजें। एक देखा हम लोगों ने सी डबल बॉन्ड टू, इफ यू आर यूजिंग आइदर एल आई ए एल एच फोर और आप यूज कर सकते हैं एन ए बी एच फोर और आप यूज कर सकते हैं एच टू इन द प्रेजेंस ऑफ निकल पी बी पी टी, बट यू विल गेट कार्बन द टू ग्रुप शुड बी आइसोलेटेड, इसको एक हाइड्रोजन मिलेगा इधर एक हाइड्रोजन मिल जाएगा, ऑक्सीजन को भी हाइड्रोजन मिल रहा है कार्बन को भी हाइड्रोजन मिल रहा है, ये वाला भी हम लोगों ने देखा होगा। कहाँ देखा हमने? एल्डिहाइड्स गेट रिड्यूस टू 1 डिग्री अल्कोहल, कीटोन्स गेट रिड्यूस टू 2 डिग्री अल्कोहल। दिस इज ऑल्सो वी हैव सीन इन द मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ, सबसे पहले मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल में देखें, फ्रॉम कार्बोनिल कंपाउंड रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है ये रिवाइज कीजिएगा, ये सारी सेम ही है बिल्कुल, ठीक है ये भी कहाँ मिलेगा आपको, सो पढ़ना आपको डिटेल में कहाँ पे, एमओपी ऑफ अल्कोहल्स ओके फ्रॉम कार्बोनिल कार्बन, ठीक है। अब इसके बाद रिडक्शन में दूसरा रिडक्शन टू एल्केन्स, इधर रिडक्शन टू अल्कोहल्स का, इधर है रिडक्शन टू एल्केन, इन दिस केस यू आर हैविंग टू रिएक्शंस इन विच सी डबल बॉन्ड ओ विद द टू ग्रुप्स, इट गेट्स कन्वर्टेड टू कार्बन विद द टू ग्रुप्स एंड टू हाइड्रोजन, द टू रिएक्शंस आर टू रिएक्शंस आर क्लीमेंसन रिडक्शन और दूसरा है वुल्फ क्रिस्टल। सेकेंड वन इज वुल्फ क्रिस्टल रिडक्शन, बहुत आसान है। क्लीमेंसन रिडक्शन में व्हाट हैपेंस, सी डबल बॉन्ड ओ को ट्रीट कराया जाता है जिंक इन द प्रेजेंस ऑफ मरकरी, ठीक है ऑल्सो यू शुड हैव एचसीएल, क्या बन जाएगा कार्बन, द टू बॉन्ड्स आर गोइंग टू बी एसिड्स और हाइड्रोजन लग जाएगा बेसिकली, ठीक है। वुल्फ क्रिस्टल के अंदर क्या होता है, वुल्फ क्रिस्टल में यू आर गोइंग टू हैव टू रिंग सी डबल बॉन्ड ओ, तो वही पहले स्टेप में आपको क्या चाहिए, हाइड्रोजन NH2 NH2, सेकेंड स्टेप में आपको चाहिए हीट, ठीक है बहुत ही ज्यादा केवल हीट चाहिए होता, एंड देन दिस डबल बॉन्ड टू इट गेट्स कन्वर्टेड टू H2। आपके पास मान लीजिए आप जिस तरह से है CHO, ठीक है ZnHG इन द प्रेजेंस ऑफ HCl, ये कार्बन कार्बन किस पे कन्वर्ट हो जाएगा, देखिए ऑक्सीजन हटेगा तो हाइड्रोजन आएगा, तीन कार्बन तो पहले से ही थे और एक हाइड्रोजन था, ऑक्सीजन हटा तो हाइड्रोजन आया तो CH3 हो चुका है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इफ सेम रिएजेंट इसका तीन कार्बन वाला ऐसे बन जाएगा, ठीक है मास नेक्स्ट यस सर। देखिए, ठीक है। अब इसमें मतलब आप और भी कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास कुछ इस तरह से है, ऑक्सीजन हटाना है तो हाइड्रोजन लगा देना है तो CH3 हो जाएगा, ठीक है। एल्डिहाइड कन्वर्ट हो जाएगा CH3 में, कीटोन कन्वर्ट हो जाएगा CH2, दैट्स इट, बेसिकली यही होना है, गॉट दिस? सुनो यस सर।
अब जो है ना काफी इंपॉर्टेंट चलो देखो तो मास क्या बोलते हैं, कल हम लोग लास्ट संडे कितने बजे लिए थे एग्जाम, सर एग्जाम्पल कितने बजे हम लोगों ने क्लास ली थी लास्ट संडे, 12:30 12:30 चलेगा कल? जी सर। इज इट फाइन इफ यू टेक एट 12:30 टुमारो ऑल्सो? यस सर 12:45 जी सर, 12:45 क्योंकि लास्ट टाइम भी लेट ज्वाइन किया था। नमस्कार से नमाज कितने बजे है? सर, 12:40 पर जमा जी 12:40 की जमात है, तब सर। तो 1 बज जाएगा फिर तो, तब जी सर तो 1 बज जाएगा आते आते, मतलब नहीं तो अगर सर, सही इत्मीनान से अगर आप 5 मिनट में कौन नमाज पढ़ाता है भाई जोहर, एटलीस्ट आई वुड से कि 7-8 मिनट तो लगेंगे जोहर की नमाज पढ़ने में आपको, सही है? नहीं सर, पिछले हफ्ते में भी जल्दी पढ़ा गया। लेट जमा किया था हमने लेकिन काफी पिछले डिपेंड हफ्ते तो। करता है अच्छा ठीक है, सर। यस 1 बजे आप करते हैं, 1 बजे चलेगा? इज 1 o'clock फाइन? 1:00 1 बजे यानी कि मेरे यहाँ पे कितना बज रहा होगा, 3:30, तो 2:30 जी 3:30 से ठीक है हम लोग ना कल की क्लास थोड़ी लंबी कर लेंगे, ठीक है? आज हम आपको ओके सर थोड़ा सा जल्दी भेजते हैं, ठीक है? कल की क्लास हम थोड़ी ठीक लंबी कर लेंगे और यस बीच में कभी हम क्लास दिखाएंगे। चलिए आप कोशिश करेंगे ना मंडे को भी आपकी एक क्लास चले, ठीक है? ठीक ओके है मंडे को, ठीक है हम आपको टाइमिंग बता देंगे मंडे को कब लेंगे हम, ठीक है? मंडे को फिर मतलब तो अगर थोड़ा जोहर आप घर भी पढ़ ले तो चलेगा ना, आपको दिक्कत तो नहीं है? जी सर, मंडे को मंडे को अगर आप जोहर घर पे पढ़ ले तो कोई दिक्कत नहीं है ना, चलेगा सर। ओके ये तो ठीक है मंडे को क्लास में, क्योंकि मंडे विल बी अवर लास्ट डे मे बी मोस्ट प्रोबेबली, और या ओके फिर हम ये कर सकते हैं लास्ट टाइम में अगर आपको कुछ पूछना उछा रहेगा तो फिर हम फ्राइडे को क्लास ले सकते हैं, 15 को है ना आपका एग्जाम, फिफ्टीन ठीक को है ना, ठीक है? तो 12 तारीख को हम लोग आपकी क्लास कर लेंगे, 2 क्लास समझ लीजिए हमारे, कल तक तो आपका अमीन्स हो जाएगा कंप्लीट, है ना? अमीन्स बहुत ज्यादा कुछ है नहीं, ये भी चैप्टर खत्म होने वाला है, और मंडे के दिन आपका थोड़ा बायो मॉलिक्यूल्स भी आपने इसमें कह दिया ना, बायो मॉलिक्यूल्स इसमें नहीं था, बायो मॉलिक्यूल्स पढ़ेंगे, बायो मॉलिक्यूल्स ठीक जस्ट अ सेकंड मास, ठीक ओके सर। अभी जो है ना जो पोर्शन अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं ये काफी मतलब इम्पोर्टेंट है, और आपको मतलब कंफ्यूजन लिखा रहे हैं, ठीक है ना? आपका आंसर करना है, राइट? केमिकल ठीक टेस्ट के बारे में है, केमिकल टेस्ट, तीन टेस्ट आपको पढ़ने,
एक है इसमें आपके पास जिसका नाम है टॉलेंस टेस्ट, दूसरे का नाम है स्पेलिंग टेस्ट और तीसरे का नाम है आयोडो फॉर्म टेस्ट। ठीक है फाइन ना। अब इसके बाद हम लिखाएंगे कि टॉलेंस टेस्ट कौन देता है, स्पेलिंग टेस्ट कौन देता है, कौन नहीं देता, सब कुछ लिखा देते। ठीक है, टॉलेंस टेस्ट देने वाले कौन कौन से हैं? इट विल बी गिवन बाय RCHO एल्डिहाइड देगा, ठीक है, या फिर कोई एरोमेटिक एल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड जैसा भी ये टेस्ट देगा। कौन नहीं देगा? कीटोन नहीं देगा, ठीक है, कीटोन नहीं देगा। स्पेलिंग टेस्ट कौन देगा? सिर्फ और सिर्फ एलिफैटिक एल्डिहाइड। एरोमेटिक एल्डिहाइड विल नॉट गिव दिस टेस्ट, कीटोन विल ऑल्सो नॉट गिव दिस टेस्ट। आयोडो फॉर्म टेस्ट कौन देता है? CH3 सी डबल बॉन्ड ओ जिसमें लगा, CH3 सी डबल बॉन्ड ओ, ये फ्रैगमेंट किसी में भी लगा हो वो आयोडो फॉर्म टेस्ट दे देगा। इसको एक बार लिख लीजिए जरा, प्रोसेस को डिस्कस करते हैं तो बोलते हैं, इसको लिख लीजिए जरा, बिकॉज आंसर देने टाइम आपके पास ना ये अगर रहेगा तो आप जल्दी जल्दी आंसर दे पाएंगे, है ना, छोटी सी चीज है याद भी हो जाएगी। डन। ठीक है, मान लीजिए बस ऐसा एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, और जो दूसरा मॉलिक्यूल है कुछ इस तरह से, पहले वाला मॉलिक्यूल को आप क्या बोलेंगे, क्या है? एल्डिहाइड है, कीटोन है। अच्छा, एल्डिहाइड में दो दो किस्म के हैं आपके पास, एरोमेटिक एल्डिहाइड है, RCHO है या ARCHO है, पहला वाला, ठीक है, या दूसरा वाला, उस तरह से बताइए। पहला वाला क्या, एल्डिहाइड है कीटोन है, पहले ये बताइए। द फर्स्ट वन इज एल्डिहाइड और कीटोन मास, एल्डिहाइड नोट्स अभी नहीं बनाया है ना, लास्ट क्लास के नोट्स बनाया आपने? बनाया हाँ जी सर, जी सर। देखिए जरा, एल्डिहाइड क्या होता है, कीटोन क्या होता है, देखिए फर्स्ट वाले मॉलिक्यूल के बारे में हमें कुछ। देख के बताइए जरा नोट्स में, एल्डिहाइड का स्ट्रक्चर कैसा होता है? व्हाट फ्रैगमेंट शुड बी प्रेजेंट इन द कंपाउंड सो दैट वी कैन से दैट इज एन एल्डिहाइड? फिर फर्स्ट वाला क्या फर्स्ट वाला बताइए? सेकेंड वाला आइडिया है कीटो। और फर्स्ट वाला ठीक है ना, फर्स्ट वाला ठीक है। अगर ये कीटोन है तो जाहिर सी बात है कि ये टॉलरेंस नहीं देगा, स्पेलिंग भी नहीं देगा, सही है, हाँ या ना बताएं? यस सर, आयोडो फॉर्म के बारे में क्या ख्याल है, क्या ये आयोडो फॉर्म टेस्ट देगा?
लेकिन कौन से कंपाउंड आयोडो फॉर्म टेस्ट देते हैं? CH3 C डबल बॉन्ड। हाँ, तो CH3 C डबल बॉन्ड O टाइप का कुछ है इसके अंदर पहले वाले? है जी सर है। जी ना, तो आयोडो फॉर्म देगा। अच्छा, हमारे पास ये सर एल्डिहाइड है, लेकिन कैसा एल्डिहाइड है? RCHO वाला टाइप है या ARCHO वाला है? एरोमेटिक है या एलिफैटिक है? क्या लग रहा है आपको, कुछ पता है इसके बारे में? एरोमेटिक, एलिफैटिक? नो एलिफैटिक मतलब बेंजीन के अलावा कुछ भी रहेगा एलिफैटिक। ठीक है, तो बेंजीन है तो ये एरोमेटिक है। अब क्योंकि ये एल्डिहाइड है तो एरोमेटिक वाला है, तो सिर्फ क्या देगा? टॉलेंस देगा, है ना? टेलिंग नहीं दे पाएगा, बिकॉज ARCHO डज नॉट गिव पेलिंग। आयोडो फॉर्म भी नहीं दे पाएगा, करेक्ट है? ठीक यस सर। है, आपके पास एक सैंपल है ए, उसमें हमने कहा है ए जो है ना, या तो फर्स्ट कंपाउंड है या तो सेकंड कंपाउंड, उसमें से ही कोई कोई है। अब बताइए कौन सा टेस्ट यूज करें पता लगाने के लिए कि ए जो है पहला वाला कंपाउंड है या दूसरा वाला कंपाउंड। हमने सब कुछ पता कर लिया है ए के बारे में, अब बस एक टेस्ट करना है। दो ऑप्शन हमारे पास आ रहे हैं, कौन सा टेस्ट करेंगे तो बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा कि पहला है या दूसरा, कोई एक चीज कंफर्म हो जाए बिल्कुल। कौन सा टेस्ट करेंगे? पहला टॉलरेंस टेस्ट ना, पहला वाला कॉस्ट टेस्ट, जी टॉलरेंस टेस्ट। ठीक, टॉलेंस टॉलरेंस टेस्ट करेंगे। ठीक है, और टॉलरेंस टेस्ट किया आपने, और टॉलरेंस टेस्ट का जो रिजल्ट होता है दैट इज सिल्वर मिरर टेस्ट, अगर आपने चेक किया हो सिल्वर मिरर बनता है। अगर सिल्वर मिरर बना, टॉलरेंस टेस्ट उसने दिया, तो कौन सा कंपाउंड होगा, पहला या दूसरा? ए तो होगा ना, कंपाउंड ए जो है आपने टॉलरेंस टेस्ट किया, या तो वो पॉजिटिव टॉलरेंस टेस्ट देगा या टेस्ट पॉट, या तो वो पॉजिटिव टॉलरेंस टेस्ट देगा, दैट मींस वो उसने टॉलरेंस टेस्ट दिया। अदर केस ये सब ये हो सकता है कि उसने टॉलरेंस टेस्ट नहीं दिया। ठीक है, हम बोल रहे हैं मान लेते हैं वी डिड अ टेस्ट ऑफ सैंपल ए एंड वी डिड अ टॉलरेंस टेस्ट ऑन इट, और उसने टॉलरेंस टेस्ट को पॉजिटिव दिया रिजल्ट, तो पॉजिटिव टॉलरेंस टेस्ट बी द फर्स्ट कंपाउंड और द सेकेंड कंपाउंड। सोचिए, मां सोचिए, बताइए इसका लगा था। हम डायरेक्ट से टॉलेंट टेस्ट किया, तो कौन सा होगा, पहले या दूसरा? सेकेंड ऑर्डर थोड़ा सोच के बताइए, क्या हम इन दो कंपाउंड्स को डिस्टिंग्विश करने के लिए सेलिंग टेस्ट यूज कर सकते हैं? कैन वी यूज द सेलिंग टेस्ट? नहीं सर, नहीं बस नहीं यूज कर, है ना? क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि दोनों में ही पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देगा। सही है ना, यस यस सर। दोनों में ही वो पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देगा। एक अगर हमने फिलिंग टेस्ट किया और फिलिंग टेस्ट किया दोनों में ही नेगेटिव है, तो कैसे पता लगाएंगे कि ए है पहला वाला कंपाउंड है दूसरा वाला? जैसे टॉलरेंस टेस्ट हमने किया, तब तो अगर टॉलरेंस टेस्ट हमारा पॉजिटिव आया तो सेकेंड कंपाउंड होगा, और अगर नेगेटिव आया पहला कंपाउंड होगा। उसी तरह से आयोडो फॉर्म भी है, अगर आयोडो फॉर्म टेस्ट हमने किया और पॉजिटिव आया रिजल्ट तो पहला तो फर्स्ट कंपाउंड, अगर कंपाउंड नेगेटिव आया तो फिर सेकंड कंपाउंड, सही है ना? यस सर। उसी तरह से मान लेंगे आपको डिस्टिंग्विश करना है CH3 CHO और आपके पास CH3 C डबल बॉन्ड O CH3। ठीक है, इसमें भी अगर हम बात करें तो ये टॉलरेंस टेस्ट देगा,
ये स्पेलिंग भी देगा और ये आयोडो फॉर्म में देगा। आयोडो फॉर्म कैसे देगा? देखिए CH3 कार्बन डबल बॉन्ड ओ हाइड्रोजन, CH3 डबल बॉन्ड ओ फ्रैगमेंट है इसमें, एफ है, सही है मास। यस सर, ये आयोडो फॉर्म में देगा। व्हाट फॉर दिस वन? ये टॉलरेंस नहीं देगा, स्पेलिंग भी नहीं देगा, आयोडो फॉर्म देगा। इस केस में अगर हमने आयोडो फॉर्म टेस्ट को चूज किया तब भी हमको पता नहीं लग पाया कि पहला कंपाउंड है या फिर दूसरा कंपाउंड है, बिकॉज पहला कंपाउंड भी आयोडो फॉर्म टेस्ट दे देगा, दूसरा भी दे देगा, तो कैसे फर्क करता? सो इन दिस केस वी वुड आइदर यूज टॉलरेंस टेस्ट और फिलिंग टेस्ट। टॉलरेंस टेस्ट और फिलिंग टेस्ट में क्या होगा? अगर पॉजिटिव रिजल्ट आया देन इट इज कंपाउंड वन, अगर नेगेटिव आया देन इट इज कंपाउंड।